अस्सलाम वालेकुम जी जनाब। आज हम इस्लामाबाद से जा रहे हैं शारदा के लिए, ये मरी मुजफ्फराबाद से होते हुए। तो इंशाल्लाह आपको सब व्यू दिखाए जाएंगे रास्ते में, तो देखें, एंजॉय करें। ये अभी इस्लामाबाद है, इस्लामाबाद से थोड़ा हट के ये वो इलाका है। तो इंटरचेंज आएगा, अभी ये इंटरचेंज है। ये सामने ब्रिज है, इसके ये कश्मीर की तरफ है, कोहाला ब्रिज कहते हैं इसको। तो इस तरफ पंजाब है, पल्ली तरफ कश्मीर है। तो अभी हम इधर कुछ देर रुके थे, हमारा कुछ ड्राइवर का कुछ पीछे एक और ड्राइवर का कुछ था, कोई मसला हो गया था, तो इसलिए हमारा कोई मसला नहीं था, पिछले को गड़बड़ था। तो ये हम अभी ब्रिज के ऊपर चढ़ने लगे हैं। तो ब्रिज के जो दरिया है, इसके एक तरफ पंजाब है, एक तरफ कश्मीर है, ये आप देखें, और पीछे इसके पहाड़ ही पहाड़ हैं।
हमारी परली तरफ इंडिया, लाइन ऑफ कंट्रोल। तो ये आप देख लें, इस तरफ पाकिस्तान है, परली तरफ इंडिया है। सिर्फ कुछ फुट का फासला है, एक छोटा सा दरिया है बीच में। तो बॉर्डर भी है इधर बना हुआ है, पता नहीं आते या नहीं आते, मगर बॉर्डर है इधर। फ्लाईओवर पुल बना हुआ है, तो पुल से क्रॉसिंग पर भी निशान भी है। अभी यहाँ तक पाकिस्तान है, यहाँ तक इंडिया है। अभी आते हैं, आपको दिखाते हैं इंशाल्लाह। तो ये आप देखें कितना फ़र्क है। ये वो ब्रिज है, एक तरफ पाकिस्तान है, एक तरफ इंडिया। जो वाइट आपको हल्का सा लकीर नज़र आ रही है ब्रिज पे, उसके इस तरफ ये पाकिस्तान है। तो अगली तरफ उसके है इंडिया। सिर्फ ये एक दरिया का फासला है, ये इंडिया है सब। ये भी आप समझ रहे वाटरफॉल या दरिया का पॉइंट है। तो इंशाल्लाह मिलेंगे अगली वीडियो में। तो अभी हम शाम इधर थोड़ी हो गई थी, तो शारदा पहुँचेंगे। तो एक आपको वीडियो दिखाई जाएगी शारदा की आज, जो सुबह ली गई थी खामोशी में। तो आप वो देखें वीडियो। ओके।